सब्सक्राइब कीजिए हमारे द हेल्थ क्योर चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट वीडियो के जानकारी के लिए। नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम एक ऐसा औषधि के बारे में जानेंगे जो सर्दी जुकाम को लेकर हमेशा ही सभी लोगों को सर्दी जुकाम होते रहते हैं। तो ऐसा ही हम एक औषधि लेके आए। आप घरेलू औषधि है, आप घर में ही तैयार कर सकते हैं इसको, और इसको सिर्फ 2 या 3 दिन लेने के बाद ही आपका सर्दी जुकाम का जो प्रॉब्लम है वो जड़ से चला जाएगा। जिस तरह का भी सर्दी जुकाम हो चला जाएगा। तो इस वीडियो को देखते रहिएगा फर्स्ट टू लास्ट, स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बहुत रामबाण औषधि है। ये आप अगर कर लिए तो आपका सर्दी जुकाम का रिलेटेड जो भी परेशानी है वो चला जाएगा। तो इस वीडियो को देखते रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सर्दी जुकाम एक आम बात है, सभी लोगों को सर्दी जुकाम होते रहते हैं ठंड के वजह से। अगर कोई वेदर चेंज हो रहा है तो तब भी सर्दी जुकाम होते हैं, बारिश में भीगने से भी और ज़्यादा नहाने से भी। किसी किसी का तो सर्दी जुकाम लगे रहता है महीने में 1 या 2 बार। तो ऐसे में क्या करें, हम कितने डॉक्टर के पास है, कितना दवाई लें। तो इसलिए आज हम एक ऐसा औषधि लेके आए हैं जो आप लोगों को घर में ही तैयार करके आप इसको इलाज कर सकते हैं। 2 या 3 दिन के अंदर ही आपको सर्दी जुकाम चला जाएगा। इसको तैयार कैसे कर सकते हैं, घर में कैसे कर सकते हैं, और ये जो औषधि है आप घर आंगन में ही आपको मिलता है सब। तो आज चलिए जानते हैं क्या औषधि है। ये औषधि है कुछ नहीं, तुलसी का पत्ता है और तेज पत्ता है और लौंग है और अदरक है। तो ये 4 जो इंग्रेडिएंट्स है, इसको आप क्या करना है, ये 4 इंग्रेडिएंट्स को तुलसी के पौधा ले लेना है। इसका पत्ता लगभग 15 से 20 पत्ता ले लेना है। 2 लौंग लेना है, तेज पत्ता 2 या 3 पत्ता लेना है, अदरक थोड़ा सा 25 ग्राम या 30 ग्राम, उसको बारीकी से पीस के आपको क्या करना है, एक कढ़ाई में या एक पैन में आपको 2 कप पानी लेना है। 2 कप पानी आपको उबालना है। 2 कप पानी में इस सारे इंग्रेडिएंट्स को, ये चारों अदरक, लौंग, तुलसी का पत्ता, तेज पत्ता को आपको दे देना है। और जब तक इसको उबालना है, जब तक 1 कप नहीं रह जाए तब तक आपको इसको उबालते रहना है। 2 कप पानी से 1 कप जब अगर रह जाए तब तक उबालते रहना है। उबालने के बाद इसको 1 कप रह गया, उसको आप 1 कप में छान लीजिए। छान कर उसको रख दीजिए। उसके बाद आपको 2 चम्मच उस जो चाय, ये जो चाय है इसको चाय बोलते हैं प्राकृतिक तौर पे, ये जो चाय है इसमें 2 चम्मच आपको ले लेना है। हनी साथ लेना है। उसको ठीक से करके सुबह शाम खाली पेट इसको लेना है आपको। इस चाय को हल्का गर्म, ना ठंडा ना ज्यादा गर्म, हल्का गर्म जैसे आप ले सकते हैं इसको लेना है। जब आप लेंगे आपका सर्दी और जुकाम के रिलेटेड जो गले में खिसखिस है वो दूर हो जाएगा। आज 3 दिन से 4 दिन तक लेने के बाद आपको अच्छा लगेगा और आपका सर्दी जुकाम जड़ से चले जाएगा। एक गारंटी है, आप इसको करके देख सकते हैं घर में। तो आपको इसको कीजिएगा और इसको यूज कीजिएगा। ये सारे सब दुकान में मिलते हैं, तेजपत्ता, लौंग, अदरक भी, और तुलसी का पौधा तो आंगन में मिल जाएगा, हानि भी दुकान पे मिलते हैं। तो सभी जानते हैं लेकिन करते नहीं है। तो आप कर लीजिएगा और अच्छे से रहिएगा, आपका हेल्थ ठीक रखिएगा। तो अगर इस वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। और कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि हम ऐसा ही वीडियो लाते रहते हैं घरेलू नुस्खे जो आप लोगों को फायदेमंद रहता है और गारंटीड है। ये खुद आजमाया हुआ है, हम लोग खुद आजमाते हैं, उसके बाद आप लोगों को देते हैं। तो इसे कीजिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद।